तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आज हम नहीं आलू खने कैसे मतलब आलू कैसे खनल जला है तो लोग देख सकेला है। तनी हम आलू खल्ले हैं और तनी आलू बोल है एक नंबर मतलब मस्त। तो आवत उन लोग के ये बात पेट मजेदार चीज दिखावत नहीं तो हाई देखा। हाई है सबसे छोट मुरई, फिर ओसे बढ़िया, फिर आई सबकर बाप लगे सारा एकदम मुरैया है एकदम पेवर। आप लोग अनुमान लगा सके लो 8 मुरैया 1 किलो का सारा। अगर मान ला बीके ला करे तो हम सारा बेच के कितनी करोड़पति हम बन जते तो अब मिलत यहाँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए लाइक फॉलो कर लिया, चैनल को सब्सक्राइब